आदाब नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप? तो दोस्तों आज हम लेकर आए हैं अजवाइन, और अजवाइन से बताएंगे खांसी के लिए। वो भी वैसे तो कई बीमारियां काट हैं, मगर मैं सिर्फ खांसी के लिए बताऊंगा आज। तो 5 ग्राम अजवाइन को 200 ग्राम पानी में पकाएं, आधा शेष रहने पर छानकर नमक मिला रात्रि को सोते समय पी लें। दोस्तों ये तरीका बहुत अच्छा है, आप ऐसा करके देखें। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर देना, और नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।